A very good morning to all my lovely Patans. So welcome back in your computer class, and I hope you all are enjoying your computer class. In the last class, we have completed our chapter 1, whether it's complete book exercise and question answers. Okay, and I hope you all are keep revising the chapter which we have done, that is chapter 1, computer its classification. If anyone still having any query, any problem, any doubt, I am here to help you. Okay, so today we are going to start our new chapter, and you know the name of the chapter. The chapter is Windows Customizing and Personalization, chapter number 3. So everyone, just take out your computer books, open page number 21. Now let's begin the chapter. So this is your chapter, Windows Customizing and Personalizing. Now the topics which we are going to cover are Windows 7, Start Menu, Taskbar, Personalization Windows, Gadgets on the Desktop. Okay. So first of all, we'll discuss about Windows 7. So Windows 7 basically hota kya hai? As you have already studied in class 3 also, that Windows is an operating system, और Windows 7 जो है वो एक operating system का version है, okay, and it is the most used Windows 7 operating system all around the world, okay, ये easy to use है, so it is the mostly used operating system and most popular as well, and it is developed by Microsoft Corporation. So as you all know that the working of operating system is what? It controls the overall activities, all the functions, all the operations of your computer and its each and every part. Har ek part ko ye control karta hai, har ek activity ko ye control karta hai, and basically how does it works? Windows recognize the input, जो भी input हम input devices से देते हैं उसको ये recognize करता है. So input devices may be keyboard, mouse and etc. And then coordinates the display of output on the monitor. तो output हमारा कहाँ display होता है? या तो monitor पे display होता है और we can take a printout from the printer. And if you want to store it, we'll use the memory, okay? And we can save our data and whatever instructions we want to save in the memory of the computer. Now, one of the functions of Windows 7 is to start or restart the computer. So, ek function, baki functions mein jo ek main function hota hai Windows 7 ka, it is to start and restart the computer. जो ये start और restart करने का process है, उसे हम कहते हैं booting. We call it booting. Okay, this booting. So the process of starting and restarting of a computer is known as booting. Now starting Windows 7. So जब आप अपना computer turn on करते हो, Windows 7 automatically start हो जाती हैं and you will see a screen like this. So you will see a screen like this. First आपको please wait लिखा हुआ मिलेगा. After that you will see the welcome screen will appear like this. Welcome लिखा हुआ दिखेगा आपको. And if अगर आपने ज़्यादा accounts बना रखे हैं अपने computer पे या laptop पे और आपने पासवर्ड भी सेट कर रखा है, तो वो आपसे पूछेगा कि कौन से अकाउंट पे आप लॉगिन करना चाहते हो, और जिस पे भी आप क्लिक करोगे फिर उसका पासवर्ड आपको फिल करना होगा. एंड देन प्रेस एंटर की, एंड देन यू विल कम टू द फर्स्ट स्क्रीन. यू कैन सी हियर द फर्स्ट स्क्रीन. सो इस तरह की आपको नज़र आएगी. सो ये जो सिंबल है, दीज फोर कलरफुल विंडो साइन, इट शोज़ दैट इट्स द विंडोज 7. इससे आप रिकॉग्नाइज कर सकते हो कि ये विंडोज 7 ऑपरेटिंग सिस्टम है. ओके, एंड यू कैन सी द स्टार्ट बटन हेयर एट द एक्सट्रीम लेफ्ट कॉर्नर ऑफ द टास्क बार. टास्क बार के बिल्कुल एक्सट्रीम लेफ्ट पे दिस इज द स्टार्ट बटन. ओके,
And I will tell you about others also, like this is Windows 7. अगर आपको ये symbol नज़र आता है तो ये Windows 7 operating system है. If you will see this one, it is Windows 8. And if you will see this, this is the Windows 10 operating system. So आप इनके icon से identify कर सकते हैं कि आप कौन सा operating system use कर रहे हैं. Okay? And this screen you can see here, this is the first screen after your welcome screen and we call it desktop. The first screen which appears after starting the computer, this is the desktop screen. Okay. So you can see here, this is the start menu. So start menu is used to access your programs, files and computer settings. So कोई भी program अगर आपको open करना है, कोई भी file आपको open करनी है या computer की settings आपको open करनी है, so you can open it from this start menu. So on the left corner of the taskbar, as I told you, you can see this start button here. This one is the start button. Okay, by clicking on the start button, we can open the start menu. So you can see this is the start menu. This is the start menu. So all programs button and frequently used application you can see on the left part. Left side पे आपको all programs का button नज़र आएगा और जो mostly application हम use करते हैं, you will see those application there. And on the right side, you will have the shortcuts for location on your computer. You can see here the locations, control panel, computer and all that. And you will also get the shutdown button here on the right side. Okay. So this is your start menu. So start menu से आप कोई भी program open कर सकते हैं, file open कर सकते हैं, computer की setting open कर सकते हैं. Okay. Now you can see here this screen, this is the Windows 10 screen. और आपको जो Windows 10 का मैंने symbol दिखाया था, we can change that desktop background. Okay, वो by default आती है. I'll show you again. So ये जो Windows का आइकन है, विंडोज़ की ये स्क्रीन आपकी बाय डिफ़ॉल्ट आती है जब तक कि आप डेस्कटॉप का बैकग्राउंड चेंज नहीं करते हो. वंस यू विल चेंज द बैकग्राउंड, यू कैन सेट एनी बैकग्राउंड पिक्चर, जो भी आपको पसंद हो उसको आप एज अ डेस्कटॉप का बैकग्राउंड यूज़ कर सकते हो. दैट यू विल लर्न लेटर इन दिस चैप्टर ओनली, वो आप इसी चैप्टर में लर्न करोगे कि कैसे हम डेस्कटॉप का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं. ओके, सो दिस इज़ विंडोज़ 10. ओके, सो विंडोज 10 हेयर लेफ्ट कॉर्नर पे ही होता है हमारा स्टार्ट बटन. सो नाउ हाउ टू ऐड और पिन एन एप्लीकेशन टू द स्टार्ट बटन. देखो, वी कैन कस्टमाइज द स्टार्ट मेन्यू टू क्विक एक्सेस द प्रोग्राम्स दैट वी यूज. कस्टमाइज का मतलब होता है हम अपने अकॉर्डिंगली स्टार्ट मेन्यू में चेंजेस कर सकते हैं. अगर सपोज जो प्रोग्राम्स हम मोस्टली यूज़ करते हैं तो उनको हम स्टार्ट मेन्यू पे पिन कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं. पिन करना मींस ऐड करना. ओके, सो लाइक ये अभी स्टार्ट मेन्यू हमारा अपीयर हो गया है. सो इसी तरह स्टार्ट मेन्यू मैंने आपको विंडोज़ 7 का भी शो किया है. ओके, सो दिस इज़ द स्टार्ट मेन्यू ऑफ विंडोज़ 7. सो अगर आपको कोई भी प्रोग्राम ऐड करना है स्टार्ट मेन्यू पे, यानी कि यहाँ पे अगर कोई भी प्रोग्राम आप ऐड करना चाहते हैं तो आपको जस्ट ऑल प्रोग्राम्स पे क्लिक करना है, उस प्रोग्राम को फाइंड आउट करना है, राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद यू विल गेट द ऑप्शन पिन टू स्टार्ट मेन्यू दैट आई विल शो. लाइक आई विल क्लिक ऑन द स्टार्ट बटन हियर. नाउ इफ आई वांट टू पिन, लाइक सपोज आई वॉन्ट टू पिन दिस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, अगर मुझे स्टार्ट मेन्यू पे लेके आना है तो मैं राइट क्लिक करूँगी,
एंड यू विल सी द ऑप्शन पिन टू स्टार्ट. सो जैसे ही हम पिन टू स्टार्ट करेंगे, ये आप ऑलरेडी क्लास 3 में कर चुके हैं, स्टिल वी आर रिपीटिंग हेयर. सो पिन टू स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे, यू कैन सी ऑन द राइट साइड हेयर. देखो आपका राइट साइड पे आ गया माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010. तो इसे हम कहते हैं ऐड करना, पिन करना. ओके, सो ये अभी विंडोज़ 10 में आपको राइट साइड नज़र आएगा, बट जब आप विंडोज़ 7 में करेंगे तो पिन करने के बाद यू विल सी दैट प्रोग्राम ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द स्टार्ट मेन्यू, एज यू कैन सी इन योर बुक ऑन पेज नंबर 22. सो एज यू कैन सी, फर्स्ट यू हैव टू क्लिक ऑन द स्टार्ट बटन, देन योर स्टार्ट मेन्यू विल अपीयर. Then after that you will click on the all programs option, all programs option. Then जो भी program आपको pin करना है start menu पे, उसको आप select करोगे, right click करोगे, and right click जब आप करोगे you will get the option pin to start. ये जो red box में आप देख रहे हो, pin to start menu. Okay? तो जब आप Windows 7 use कर रहे हैं तो यहाँ पे pin to start menu आएगा. और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, देखो यहाँ पे हम कौन सा प्रोग्राम कर रहे हैं, वर्ड पैड कर रहे हैं. वर्ड पैड सेलेक्ट कर रखा है हेयर ऑन नंबर 3. सो जैसे ही हम इसको राइट क्लिक करके पिन टू स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, यू विल सी दैट वर्ड पैड ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ स्टार्ट मेन्यू. तो आपको लेफ्ट स्टार्ट मेन्यू के लेफ्ट साइड पे वो नज़र आएगा. एंड एज आई टोल्ड यू, इफ़ यू आर यूजिंग विंडोज 10, देन यू विल सी that program on the right side of your start menu as a tile. Okay, like you can see here I have pinned this Google Chrome paint. And then Tux Paint, PowerPoint, Microsoft Word, Microsoft Excel 2010. तो इसे कहते हैं हम किसी भी प्रोग्राम को पिन करना, ऐड करना स्टार्ट मेन्यू पे. ओके, नेक्स्ट वी हैव टास्क बार. सो बेसिकली टास्क बार क्या होता है, टास्क बार इज़ अ कलर्ड बार एट द बॉटम ऑफ द विंडोज़ डेस्कटॉप. विंडोज़ के डेस्कटॉप पे बिल्कुल बॉटम पे ये हमारा टास्क बार होता है. इट्स एन कलर्ड बार एक्सटेंडिंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. तो आप यहाँ पे अपनी बुक में भी देख सकते हैं, आई शो यू हेयर ऑल्सो. सो यू कैन सी हेयर दैट दिस लॉन्ग हॉरिजॉन्टल बार एट द बॉटम ऑफ योर डेस्कटॉप स्क्रीन, वी कॉल इट टास्क बार. इसे हम टास्क बार कहते हैं. ऑन द एक्सट्रीम लेफ्ट साइड ऑफ द टास्क बार वी हैव स्टार्ट बटन, एंड द राइट साइड हैज़ अ क्लॉक शोइंग टाइम. राइट साइड पे आप क्लॉक देख सकते हैं शोइंग टाइम. एंड आई विल शो यू द स्टार्ट सॉरी टास्क बार ऑफ विंडोज़ 10 ऑल्सो. यू कैन सी हियर दिस इज़ द टास्क बार ऑफ विंडोज़ 10. यू कैन सी द स्टार्ट बटन ऑन द लेफ्ट साइड एंड योर क्लॉक ऑन द राइट साइड ऑफ योर टास्क बार शोइंग द करंट टाइमिंग. जो अभी करंट टाइम चल रहा है वो आपको शो कर रहे हैं. ओके, सो टास्क बार इंक्लूड मैनी आइकन्स डिपेंडिंग ऑन द सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन इन योर कंप्यूटर. सो अलग अलग आइकन्स होते हैं टास्क बार पे, लाइक यू कैन सी हेयर इंटरनेट एक्सप्लोरर, लाइब्रेरीज, विंडो, मीडिया प्लेयर एंड वेयर एज ऑन विंडोज़ 10 टास्क बार यू कैन सी हेयर माइक्रोसॉफ्ट एज, देन लाइब्रेरी, मेल, गूगल, टक्स पेंट, PowerPoint, Word, Avast, Paint. Okay, so like this you will have the different icons available on the taskbar. Okay, now whenever you open an application, program or app, the taskbar on the desktop display an icon indicating that some applications are running. So like you can, this is a picture which I've डाउनलोडेड फ्रॉम द गूगल. ये मैंने एक पिक्चर डाउनलोड की है गूगल से जो मैं आपको शो कर रही हूँ. सो उनको मैंने ओपन किया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 में. सो
आप देख सकते हैं जो हमने ओपन किया है वो अलग से आइकन्स उसका टास्क बार पे आ जाता है। जो भी प्रोग्राम आप ओपन करोगे उसका आइकन जो है आपको टास्क बार पे नज़र आएगा। लाइक अभी हमने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 ओपन कर रखा है, सो यू कैन सी द आइकन हेयर। इसके अलावा हमने गूगल क्रोम भी ओपन कर रखा है, आप नीचे ये ब्लू लाइन देख सकते हैं गूगल क्रोम के नीचे। देन वी हैव ओपन द लाइब्रेरीज ऑल्सो, सो वहाँ पे भी आपको ब्लू लाइन नज़र आ रही है। ओके, सो जो भी प्रोग्राम आप ओपन करोगे यू कैन सी इट्स आइकन ऑन द टास्क बार। ओके, सो टास्क बार इज वेरी इज एन द टास्क बार आइकन इज एक्सट्रीमली यूजफुल व्हेन यू आर वर्किंग विद मल्टीपल विंडोज साइमल्टेनियसली। सो जो टास्क बार आइकन होता है वो बहुत ही यूजफुल होता है जब हम एक साथ एक से ज़्यादा एप्लीकेशंस पे वर्क कर रहे हैं। लाइक अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2010 हमने पिक्चर मैनेजर ओपन कर रखा है, फिर इधर गूगल ओपन कर रखा है, एंड हेयर वी हैव ओपन द लाइब्रेरीज। Now, if you want to switch between applications using taskbar, what you will do? So, first of all, In Windows, when we start one app, then we do not need to close that app before we want to open the another app. Yani ki agar hume ek प्रोग्राम हमने ऑलरेडी ओपन कर रखा है उसके बाद हम एक और प्रोग्राम ओपन करना चाहते हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि हमें जो पहले प्रोग्राम हमने ओपन किया है हमें उसको क्लोज़ करना होगा और तभी हम नया ओपन कर पाएंगे। नो, वी कैन ओपन मल्टीपल प्रोग्राम्स। ओके, सो इस फीचर को हम बोलते हैं मल्टीटास्किंग, दैट विंडोज़ supports a feature called multitasking, which means running two or more applications at once. यानी कि दो या दो से ज़्यादा applications means we can at the same time we can open more two and more than two application. हम दो या दो से ज़्यादा applications programs एक ही time पर open कर सकते हैं और उन पर work कर सकते हैं। So you can work only in one window at a time. The active window appears in the front of all other windows and display a dark title bar. I'll show. Now you can see here, देखो आपकी डेस्कटॉप स्क्रीन पे अब तीन विंडो ओपन हैं। वन इज ऑफ गूगल क्रोम, सेकेंड इज ऑफ माइक्रोसॉफ्ट पिक्चर मैनेजर एंड थर्ड इज़ द लाइब्रेरी। ओके, एंड नाउ यू कैन सी हेयर, अब आपका ध्यान से देखेंगे तो जो गूगल क्रोम है वो आपको हाइलाइटेड नज़र आ रहा है, अलग से एक रेक्टेंगल बॉक्स उस पर बना हुआ आपको नज़र आ रहा है। सो जिस पे भी ये आपको हाइलाइटेड मिलेगा वही विंडो आपकी डेस्कटॉप स्क्रीन पे सबसे ऊपर होगी और उसी पे आप वर्क कर सकते हैं। ओके, अगर आपको दूसरी विंडो में वर्क करना है सो व्हाट यू नीड टू डू, यू हैव टू जस्ट ब्रिंग द पॉइंटर ऑन द टास्क बार और उस पर्टिकुलर प्रोग्राम पे आप क्लिक करेंगे। लाइक सपोज करंटली हमारी सबसे ऊपर गूगल क्रोम की विंडो है, बट नाउ इफ़ आई वांट टू वर्क इन द माइक्रोसॉफ्ट पिक्चर मैनेजर तो मैं माउस पॉइंटर को पिक्चर मैनेजर आइकन पे लेके आऊँगी टास्क बार पे एंड आई क्लिक, देन यू विल सी के फ्रंट पे हमारी पिक्चर मैनेजर की विंडो आ जाएगी। सी, सबसे ऊपर माइक्रोसॉफ्ट पिक्चर मैनेजर आ गया। इन द सेम वे अगर मुझे लाइब्रेरी ओपन करनी है सो आई विल क्लिक ऑन द लाइब्रेरी और सबसे ऊपर जो है देखो लाइब्रेरी आ जाएगी। सो इस तरीके से हम स्विच कर सकते हैं बिटवीन द एप्लीकेशंस यूजिंग टास्क बार। ओके, इफ़ सपोज हमने लाइब्रेरी को क्लोज कर दिया, नाउ सी देयर इज़ नो ब्लू लाइन अंडर लाइब्रेरी बिकॉज़ वो क्लोज हो गई है। अभी राइट नाउ ओनली टू विंडोज़ वी है, ऑन विंडोज़ वी आर वर्किंग, वन इज़ द विंडो ऑफ गूगल क्रोम, अदर इज़ द ऑफ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर। नाउ सपोज इफ़ वर्ड भी हमने ओपन कर लिया, सो आप देखो वर्ड ओपन किया है तो वर्ड आपको हाईलाइट होके नज़र आ रहा है रेक्टेंगल बॉक्स में। सो
यू कैन सी अभी जो हाईलाइट होके नज़र आएगा टास्क बार पे, वही आपकी डेस्कटॉप स्क्रीन पे आपको उसकी विंडो दिखाई देगी। नाउ इफ़ यू वांट टू वर्क ऑन द गूगल, जैसे आप गूगल पे क्लिक करेंगे, देखो आपकी गूगल की स्क्रीन आ गई सबसे ऊपर। इफ़ यू वांट टू वर्क ऑन द पिक्चर मैनेजर क्लिक, आपके पिक्चर मैनेजर की आ जाएगी। ओके, दिस इज़ हाउ वी कैन स्विच बिटवीन द एप्लीकेशंस। नाउ शो डेस्कटॉप यूजिंग एरो पीक। सी, शो डेस्कटॉप यूजिंग एरो पीक। सो इन द फार राइट कॉर्नर ऑफ द टास्क बार देर इज एन एरो पीक बटन, देर इज एन एरो पीक बटन। यू कैन सी हेयर दिस हाईलाइटेड बटन एंड आई विल शो यू हेयर ऑन स्क्रीन एज वेल। इसको हम बोलते हैं एरो पीक बटन। ओके, सो यू कैन इंस्टेंटली मिनिमाइज ऑल योर ओपन विंडोज़ टू रिमूव दैम फ्राम द स्क्रीन एंड इफ़ यू वॉन्ट टू सी द डेस्कटॉप क्लियरली। सो बेसिकली हम एरो पीक फीचर यूज़ करते हैं डेस्कटॉप को देखने के लिए। आपने जितनी मर्जी विंडोज़ ओपन कर रखी हों एंड विदाउट क्लोजिंग दोज विंडोज़, इफ़ यू वॉन्ट टू सी द डेस्कटॉप वट यू नीड टू डू इज़ ब्रिंग द पॉइंटर ऑन दिस एरो पीक बटन एंड वी ऑल्सो कॉल इट शो डेस्कटॉप बटन। सो जैसे ही हम पॉइंटर इस पे लेके आएंगे, ऑल द विंडोज, जितने भी विंडोज़ आपकी ओपन होंगी वो सारी ट्रांसपेरेंट हो जाएंगी। सपोज लाइक दीज विंडोज़ आर हेयर, और जैसे ही हम इस पे लेके आए बटन पे, देखो सारी आपकी विंडोज़ ये ट्रांसपेरेंट हो गई एंड नाउ यू कैन सी द डेस्कटॉप स्क्रीन हेयर। ओके, सो जैसे ही आप डेस्कटॉप शो डेस्कटॉप बटन पे और वी कैन से एरो पीक बटन पे क्लिक करेंगे, ऑल विंडोज़ विल मिनिमाइज टू एन आइकन ऑन द टास्क बार। तो जितने भी विंडोज़ हमने ओपन की थी वो सभी आइकन आप टास्क बार पे देख सकते हैं। यू कैन नाउ क्लियरली व्यू द डेस्कटॉप। इफ़ यू वॉन्ट टू री डिस्प्ले ऑल विंडोज़ क्लिक ऑन द शो डेस्कटॉप बटन अगेन। अगर आपको दोबारा से उन विंडोज़ को देखना है तो दोबारा से हम शो डेस्कटॉप बटन पे क्लिक करेंगे एंड नाउ वी कैन डिस्प्ले सी ऑल द विंडोज़। अगर आपको सिंपली एक ही विंडो चाहिए जिस पे आप काम करना चाहते हो तो उस पर्टिकुलर विंडो के आइकन पे हम टास्क बार पे क्लिक करेंगे और आपको वो विंडो मिल जाएगी। नाउ यू कैन सी हियर दिस इज़ डेस्कटॉप स्क्रीन ऑफ विंडोज 7। सो ये जो बटन है जस्ट आफ्टर द क्लॉक यू कैन सी दिस बटन, इट इज़ द एरो पीक बटन और जिसे हम शो डेस्कटॉप बटन भी बोलते हैं। सो एज इट्स नेम शो डेस्कटॉप मीन्स आप जितनी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम आपके ओपन हैं और इन बिटवीन इफ़ यू वॉन्ट टू सी द डेस्कटॉप, सो यू नीड टू ब्रिंग द पॉइंटर हेयर, क्लिक ऑन इट और आपकी सारी विंडोज़ मिनिमाइज हो जाएंगी टास्क बार पे और फिर आप डेस्कटॉप देख सकते हैं। लाइक आई शो यू हेयर दिस इज़ द टास्क बार ऑफ विंडोज 10। ये जस्ट बिल्कुल कॉर्नर पे है, दिस इज़ द शो डेस्कटॉप बटन। और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यू कैन सी सारी विंडोज़ मिनिमाइज हो गई। और दोबारा लाने के लिए हम क्या करेंगे, हम माउस पॉइंटर को दोबारा से शो डेस्कटॉप बटन पे लेके जाएंगे, क्लिक करेंगे सी, आपकी सारी विंडोज़ आपको वापस मिल जाएंगी। ओके, इफ यू वांट टू डू इट अगेन सी, जैसे ही हमने शो डेस्कटॉप बटन पे किया सारी विंडोज़ मिनिमाइज हो गई। अगर आपको सभी विंडोज़ ओपन करनी है तो दोबारा से शो डेस्कटॉप बटन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन प्रोग्राम ही ओपन करना है सो हम टास्क बार से उसके आइकन पे क्लिक करेंगे और वो विंडो आपकी ओपन हो जाएगी। ओके, सो दिस वे इट वर्क्स। सो यू हैव टू रीड दिस पेजेस टिल पेज नंबर 24, टिल पेज नंबर 24. Okay, and if you will have any problem, any doubt, then I'm here to help you. Okay, जितने ज़्यादा आप questions पूछोगे बेटे उतने ज़्यादा आपके concept clear होंगे. So read the chapter properly and ask the questions as much as you can. जितने question पूछ सकते हो, जो भी question आपके mind में आते हैं just ask them. Okay,
सो टिल देन टेक केयर, स्टे सेफ, स्टे होम, थैंक यू।